नया पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो हम फेस कैम नहीं करने वाला है गाइस। जस्ट किडिंग गाइस। कैसे हो कैसे हो कैसे हो? हेलो मॉर्टल बिग फैन रेगोट्रस बिग फैन ब्रो बिग फैन अनबिलीवेबल ब्रो ओ माय गॉड ओ माय गॉड। अरे what is his behavior bro? What is his behavior? ब्रो विश्वास नहीं हो रहा है मुझे यार फक यार ओ ओ ये भाई मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा है, भाई। बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा है ब्रो। देख मारो। कहां से मारे? अबे वेयर हाउस पे मारना, मॉर्टल दीवार पे बैठा है तू, वेयर हाउस में से मार रहा क्या है। मैं क्या मतलब बुझा है क्या तुमको? पता नहीं चलता कि गोली कहां से चल रहा है साले। ऊपर आ गया। हां कसम बे, क्या बॉट को जो गोल गोल घुमा के फटी के मार। आ जाओ ड्रिल भाई। ओ रेबेल। हाँ जी ब्रो एक में लंच खाना भूलते हो क्या? अबे भाई इधर बंदा है, आ गई। जल्दी आओ गाइस, इधर सब लोग कवर देने। ऐसा हर बार स्कूल में टीचर लोग बोलती थी। क्या जब बोला भी तू? बोलता था होमवर्क भूल गया। क्या बोला था मैं? एक सेकंड आप बहुत दिन हो गया हाँ? गाइस देखो 2-0 हो चुका है भाई 2-0 हो चुका है। अच्छा बेटा तू देख अब। गुड मॉर्निंग ब्रो, क्या हाल है? रोज टीम मिस होता है लाल बिकॉज़ हरा आपका और पीला, मेरा खेलने का टाइम मोटर का मैच हो कच्चा जाता है। गीला भाई सुन, अनबिलीवेबल। एक उन्होंने क्या बोला मालूम है? रोजी द कोई रेड बात आई नहीं। द ब्लू, मोटर का नहीं मिल रहा छोटू। अब सही है। डिस्कनेक्ट हुआ मैं मेरे आधार कार्ड का लगाएगा। छी लग गए मौत। अभी से देखो तुम्हारा भाई अब सेक्सी बनेगा, रुको। गाइस मेरे को बता दो तुम्हारा भाई कैसा लग रहा है? हम तो एकदम तोहफा लग रहा है, हम तोहफा। टट्टी स्पैम हो रहा है। ओ तो सच हो रहा है ना, रुको झूठ बोलो गाइस एक बारी। अबे वो पूरा क्लियर नहीं आ रहा है बे। कुत्ता भी दिख रहा है और तेरा शक्ल भी दिख रहा है। हाँ यार रुक रीटेक करता हूँ। सुन मेरे पास एक आइडिया। ओ भाई एफ मेरा देख। मॉर्टल ने क्या कर दिया? आधार। छी यार मॉर्टल। ओ दरवाजा बंद कर, ये बंद कर रहा था, लग गए। ओ भाई अरे भाई ये कैसा लग रहा है अंडे? अबे तेरा नहीं, छाती क्या में देख आधा लिया? लिखा हुआ है। भाई क्या देख लिया मैंने? रुक मेरे पास एक आइडिया मैं अपनी कोई गंदी सी फोटो ढूंढता हूँ। इधर आ, ये रास्ता है इधर। वो देखो पहला। मत से उठा। रुक जा, मैं खुद गिर जाता हूँ। खींच मेरे सर का तोहफा, खींच रिबन। ओ भाई ओ जल्दी लेके मॉर्टल चल, रुक जा, आराम से, रुक जा। स्लोली लेफ्ट बहुत लेके जाना। आराम से लेके जाना है। हाँ गिरना मत, आओ आओ। ये बटन से क्या होता है? पता नहीं क्या हो रहा है। उसी से तो खुल रास्ता बना था। मॉर्टल आराम से आगे करना। बदमाशी मत करो। करना तू, मैं कुछ नहीं कर रहा। चलो आ जा। उनु चलो। उनु अरे रुक जा। हाँ मत कर अरे मत करो अरे अरे भाई मत प्लीज हो जा भाई बहुत मत कर मुश्किल भाई से दूर किया हो जा। है, नहीं बहुत कर रहा। मुश्किल से किया है, मत करना कुछ। प्लीज रुक जाओ। हो क्या रहा है पहले ये वो समझो। बॉल को फायर में लाने बॉल का है। पकड़ के लेके फायर में डालना है। ठीक ओ है ये तो बचपन बहुत खेला हूं, मैं करूंगा। अबे मत अबे कुछ मत मत कर लेना। यार, वो देख रहा है। बहुत तेज गिर रही है, वो खुल जाएगा उससे। लाल बटन दबाओ। भाई डेडपूल आया भाई। मत साक्षात कर बे। डेडपूल मत कर, है। फिर मैं करूंगा ही नहीं। चलो खेल लो भाई अपना। पोल डांस करके चल कहीं दिखा और रहा है चले। रे। मैं लीव कर रहा हूँ, मेरा हो गया आज का। चल कहीं और ये चलते बेकार हैं, लेवल है। किसी और वाले में चल। आजा। हाँ, भाई भाई, भाई सही प्लीज बोला, पूरा सही बोला। स्टार्ट नीचे होगा। अबे यार कौन खींच लिया है वायर? भाई पर उन्होंने यहाँ पे गेट है, खोल जल्दी। गेट है इधर। मेरे को खोलना है। अरे हाँ इधर आने जल्दी, उसको सेल को डाल। ओए मर्सी मर्सी, वो देख वो देख वो देख, मैं घूम रहा हूँ देख मैंने रस्सी पकड़ ली क्या? क्या घूम रहा है साले? नीचे। तेरा बाल खींच रहे हो देख। भाई मैं गया। हाँ, नहीं, जा, ये जा, मत बोल। रुक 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 भाई। रुक चलो उसको पकड़ के लाओ। मैं आ गया। कैसे गया बे? सेलो लाओ लाओ उसका सेल। अबे यार। अबे यार। अबे आगे, आगे, आगे। करना था। छोड़ दो कोई नहीं, मत, छोड़ मैं दो पकड़ता हूँ। मत। ये छोड़ता हूँ, मर्सी। छोड़ता मत। चल ऊपर आ ऊपर आ ऊपर आ ऊपर आ ऊपर चल चल कैसा चल लगा भाई? साला बढ़िया बढ़िया रीस्टार्ट रीस्टार्ट ला लो सेल लो सेल लो सेल लो। सुनो सुनो इस बार सीरियस। ओए सुन तू इधर से पकड़ सेल, मैं उधर से पकड़ता हूँ। अक्षु तेरे लिए गाना एक डेडिकेट हाथ से करूंगा एक मैं। हाथ से। हाँ ठीक है, सीधा कर पहले। मुझसे जो नजरे मैं आ रहा हूँ, ऐसे मेरे को ही सेल होगा, दियो। कैसे ओए, मेरे को सेल दियो। अरे तू पागल हो गया क्या? हम लोग आ रहे लेके। अबे तू क्या बहुत सेल बड़ा दियो। गुंडा है अरे क्या? देना। पकड़ लिया, चल। ऊपर पकड़ा मैंने, ऊपर पकड़ा मैं, छोड़ दो। ऊपर पकड़ा मैंने, आराम से पहुंचूंगा मैं। अब ठीक है, सभी ठीक है, छोड़। ठीक है। अबे मैं कहाँ ले?
मैं तो क्या लगा ओ भाई गुड़िया जा रही है लटक क्या लगी अबे बताओ मेरे को ला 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 आ ला गया आ गया अकेला अकेला बताओ। रुक मैं ला रहा हूं देखो रुक जा वाइपर रुक जा उस साइड से आ रहे हैं वाइपर इधर वाइपर आ रहा है तू आ जा तेरे काम कर चीजें गो करना love you shout out to Karthik or tight Shyam and clashing boy thank you so much Kindha Midhu Opu Mortal by Thopu तेलुगु फैन भाई इसका मतलब क्या था लेकिन हमें समझ नहीं आया जो भी था अच्छा लगा सुन के एक मिनट रुक ब्रो भाई जिसकी लोनली भाई जिसकी लोनली क्योंकि भाई मैं वो मेरा नहीं ट्राइडेंट नहीं नहीं वो बोल रहा है बाय जिसकी लोनली हाँ भाई जिसकी भाई अरे तो मैं तो बोला ही बे कि जिसकी ली क्योंकि भाई जिसकी मेरा ट्राइडेंट टेस्टेड है अबे अब ये आज क्या? मैं वो मंगाया हूँ प्राइम एक मिनट, एक एबीजीबी और वेंडेटा नहीं तो एमडी कंप्यूटर्स देख लो अरे हाँ वो कोई दिक्कत नहीं है हम लोग प्राइसिंग थोड़ा सा मिला लेंगे बट अमेजोन गो में फॉर इतना ट्राइडेंट जीसेल अच्छा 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 वो कॉर्सर के जगह इज सेइंग गो फॉर हाँ मैं तो बोला ही फर्स्ट प्रायोरिटी हमारा ट्राइडेंट जिसकी लिया और नमन देख ये लिंक भेजा मैं तुझे पता नहीं तेरे में दिखा नहीं रहा व्हाट्सएप देख व्हाट्सएप खोल मत लियो पहले ही बोल दिया वो मेरा और तेरा चैट है पब्लिक पागल हो जाएगी बोलेगी अच्छा ये भी होता है इधर ले यार हाँ पहले उधर ले जा हाँ व्हाट्सएप चैट मत खोलने से कभी ओ भाई ऐप हो जाता ऊपर नीचे आगे पीछे देख लेंगे कोई नहीं अपने भी भाई के भी बहुत strong सैमसंग brand पहचान है। 370 वो M.2 SSD हाँ वो एक ही बात है 970 वो 370 नहीं अच्छा अब हार्ड डिस्क 4 टेराबाइट ले ले ओके एसडी 4 TB एसडीडी टाइप कर 4 TB एसडीडी हाँ या एसडीडी SSD एचडीडी भाई ओ भाई गलती से हो गया नहीं आसपास ही गाइस नहीं देखो ये अलग ही बॉट है भाई एक जगह तुम नीचे जा। बॉट एक जगह हम बॉट उन बे तुझे टीडीएम में हराया था ठीक है नीचे जाओ love your videos and huge fan keep up the good work केशव भाई thank you so much अपने डेस्कटॉप में फोल्डर वोल्डर थोड़ा सा नाम सही रख लिया कर हाँ ठीक है ये माफिया पिक्स क्या खोल के दिखाना एक बार मुझे देखना है एक बार खोलना माफिया पिक्स किधर है तेरे फोल्डर में था रुक इधर ले आने दे पहले अरे यार ये तो डायरेक्ट एफ एक बंदा बोलता है ये देख एक बंदा बोलता है भाई मेरी एफिलिएट लिंक से ले लो मेरा भी कमाई हो जाएगा ये देख माफिया बोलते दिखा एक मिनट को मेरा में तो एक तो तू वो कर दिया पॉज बंद कर दिया ना माफिया का पिक दिखाओ तो देख देखो तो दिखाओ तो चमार का फोटो ये तो पतला हो गया भाई देखना बे भाई तो बहुत पतला हो गया मार मार खाएगा ये देख ये माफिया right over here we are going for AMD 3rd gen Ryzen 9 3900X processor Radeon RX 5700 XT Corsair Vengeance वेस्टर्न डिजिटल के लिए जा रहे सैमसंग नहीं कर रहे ना वो तो कुछ भी देख लेंगे 1 TB ठीक है Seagate 4 TB Paracuda कूलर मास्टर एंड एंटेक ये वाले दोनों ऑप्शंस हम लोगों ने चूज किए एक सेकंड अच्छा हम लोगों ने वो अभी तक उसमें डाला नहीं है ना वो हम लोग NGXT X73 लेंगे हाँ हाँ श्राउड कूगर यूज करता है अरे ठीक है रे सराउड है वो तू मॉडल है बोला ना चलो ठीक है हो गया मैं चलता हूँ बाय बाय ठीक है और जो भी चीज तू ऑर्डर करेगा उसको सबको इनटू 2 कर देना मैं एड्रेस भेज दूंगा ठीक है अबे साले ठीक है चल बाय ओके बाय तक थैंक यू सो मच अरे कोई नहीं चले चल चल बाय थैंक यू ये वो कैमरा जो मैं फेस कैम के लिए यूज करने वाला हूँ नेक्स्ट अपग्रेड कर लिया है मैंने अभी तक मैंने यूज नहीं किया है इसी से मैं अपने टीम शूट्स यहाँ पे टाइम पास में शूट्स करते हैं जो भी है तो शाउट आउट टू क्लच सैम थैंक यू सो मच ब्रो ओके गाइस अब हम चलते हैं और ये सब ऑर्डर करते हैं जो कुछ चीजें हैं वो मैं अप डाउन करके देखता हूँ कि कौन सी लेनी है मतलब वही जो प्राइसिंग जहाँ पे ऑब्वियसली बेटर प्राइसिंग है वो चीज एंड एक बार जल्दी से AMD भी स्पैम कर दो और AMD के बाद मॉर्टल आर्मी स्पैम कर दो लेट्स गो लेट्स डू इट एंड वेरी गुड नाइट कल सुबह मिलते हैं आपको